दोस्तों, कहते हैं इंसान की हथेलियों पर उसकी किस्मत लिखी होती है, लेकिन आप में से बहुत कम लोग जानते होंगे कि हाथों की उंगलियां इंसान का व्यक्तित्व भी बखूबी बयान करती है, खास करके किसी महिला का। आप किसी भी महिला की उंगलियां देखकर आराम से उसके स्वभाव के बारे में पता लगा सकते हैं। यही नहीं, ये बड़ा ही आसान तरीका है किसी भी महिला की पसंद नापसंद को आसानी से समझने का। इसलिए आप अपने लिए अगर लड़की देखने जा रहे हैं या फिर किसी को अपना जीवन साथी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उसके नेचर से अनजान है, तो आज से जरूर उनकी उंगलियों की ओर ध्यान देना शुरू कर दीजिए। यकीन मानिए, आपकी सारी शंकाएं और दुविधाएं दूर हो जाएंगी। प्यारे दोस्तों, लंबी और पतली उंगली। लंबी और पतली उंगली वाली महिलाएं काफी क्रिएटिव और सरल होती है। प्रेमिका, पत्नी, दोस्त, हर रिश्ते में ये परफेक्ट होती है। अक्सर ऐसी फिंगर वाली स्त्रियां सुंदर कही जाती है। मोटी और छोटी उंगली। ऐसी महिलाएं मस्त मौला होती है, लेकिन काम के प्रति काफी सीरियस नहीं होती, लेकिन दिल से काफी अच्छी होती है और हर किसी को खुश करने का पूरा प्रयास करती है। मोटी और भरी हुई उंगली वाली औरतें रिश्तों को लेकर काफी गंभीर लेकिन काफी खर्चीली होती है। छोटी और पतली उंगली वाली महिलाएं कंजूस होती हैं और थोड़ा गुस्सेल भी होती हैं। 3 पर्व का होना भाग्यशाली। मध्यम लंबाई वाली पतली उंगली काफी आकर्षक व्यक्तित्व की मालकिन होती है और काफी रोमांटिक होती है। ऐसी औरतें महिलाओं की उंगलियों में 3 पर्व का होना भाग्यशाली होता है, लेकिन इसकी जगह यदि किसी की उंगली में 4 पर्व यानी पोर हो और उंगलियां छोटी छोटी हो जिस पर मांस न हो, तो वे महिलाएं पति के लिए और खुद के लिए भी भाग्यशाली नहीं होती। हाथ के बीच की उंगली। यदि किसी महिला के हाथ के बीच की उंगली बड़ी है, तो ऐसी महिला ईमानदार एवं अनुशासन प्रिय होती है। यदि यह उंगली सामान्य लंबाई की होती है, यानी अन्य उंगलियों से लंबी परंतु बहुत अधिक लंबी नहीं, तो ऐसी महिलाएं गंभीर होती है। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आपको हमारा ये प्रयास पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये प्रयास पसंद आया तो भी, और अगर आपको हमारा ये प्रयास पसंद नहीं आया तो भी, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर कमेंट करें और अपनी सभी उलझनों को आप हमसे साझा करेंगे। इसी उम्मीद से जय हिंद।